चतुर्दश अध्याय नारद उवाच ततो जलंधरो दृष्ट्वा रुद्रमद्भुत विक्रमं चकार मायया गौरीं त्र्यंबकं महयान्वीवमम् सुनोहो पृथु महारथा एतु अंतरे जाहा कथा से जलंधर नामे वीर शिव संगते युद्ध तार दिन कु दिन युद्ध बळी हर असुर रणे कळी एमन्ते सिंधु राजा सुत युद्धे देखिले विपरीत समर सुख पाइरणे नृत्य करती क्षणे क्षणे ता देखि सागर तनय मनरे उपुजिला भय विचार कला हृदय मध्ये एहाकु के जीणीब युद्धे शत्रु को भय नाही किछि समरे नृत्य करुअछि एणे अजय न कले नोहे जीणी एते विचारी दैत्य राय मायारे रचिले उपाय समर छाड़ी बेगे गला घड़ी के बाहुड़ी इला पार्वती रूप प्राय करी रथे बसाई एक नारी प्रवेश हेला आशीरणे देखती सर्व शिव गणे रथे बसाई दिव्य नारी बांधी पाद पाणी धरी शुंभनी शुंभ बेनी भाई तांक गोचरे देला नेई से माया युवती की धरी पेचा पोड़े मुखे मारी भर्सना करी दियंती गाली बिकले कांदु अच्छी बाली मत को किल प्राय बाणी बोलई रख सूल पाणी हे रुद्र गण गणपति तुम्भे देखते एड़े शास्ति हे मोर पुत्र ऋतुमुख तू देखु अछु एते दुख नंदी भृंगीरे महाकाल धिकत हेउ तुम्भ बल
हे प्रभु त्रैलोक्यर नाहा के मन्ते सहु अछताहा असुर गंजु अछि मोते तुम्भे जीछ कि निमन्ते पारिले मोते रक्षा कर नोहिले रणु अपसर ए मन्त बोली कांदि कांदि ईश्वर बल वीर्य निंदि सुनि सकल शिव गणे तरस्त हेले जणे जणे के शस्त्र न पारंती धरी असुर छिद्र पांची मारी शिव जे सती अपमाने बहुत दुख जात मने निज धैर्य निंदा करी अधोबदने त्रिपुरारी बोलंती धरणी कि चाही कि कर्म कला आणी एड़े भी बाद जेऊ अर्थे से तो पड़िला शत्रु हाते किंपा होइला एड़े कर्म सत जे चारि जुगे धर्म असुर कले केऊ तप पार्वती अंगे नाही पाप तेबे पार्वती हे उपारी से ताकु दंडु अछि धरी से शुंभ निशुंभ राक्षसे मरंतु गौरी सकाशे एमंत बोली साप देई पुणी चिंतिले उमा साई ए सर्व मिथ्या हेब परा जे अग्निकांति उग्र तारा तांकु छुईबे काही दैत्य एमंत बोली कले नृत्य ता देखी दैत्य जलंधर बिंधिला कोटि कोटि सर बरसा काले जेने जल वृष्टि करती मेघमाल से ही प्रकार सिंधु सुत बाण बिंधिला अप्रमित ईश्वर अंगे बाण पड़ी जेसने पर्वत कुहुड़ी सरे शरीर हेला गोप्य ता देखी शिव कले कोप रुद्र स्वरूप शूल पाणी ज्योति जुगंत अग्नि जाणी निर्भये विजय कले युद्धे जेने मंदर सिंधु मध्ये से ही प्रकार अंधकारी रिपु मंथने शूल धरी मारती असुर सैन्य जेने बताशे रंभावन लोटी पड़ती भूमि गते जेने ईश्वर शूल घाते पड़िले अनेक असुर ता देखि कोपे जलंधर बिंधय संख्यक बाण अग्नि कुढ़कु जेने तृण असुर सर से ही रूपे दग्ध होइले रुद्रतापे महावृषभ आत जाते दैत्य पड़ती पदाघाते अस्थि माएश मिली दली रुद्र तेजरे जाती जली ता देखि निशाचर था टपलांती नदी सही बाट गरिष्ठ दैत्य माने थिले राजांकु छाड़ी पलाइले सैन्य अभावे जलंधर क्षत्रिय गुण महावीर मरणे उपेक्षिले शंका तार विरोधी रणरंका परिघ घेनी परचंडे पिटिला रुद्ररथ खंडे ध्वनि सुभिला घड़ घड़ी वृषभ मूर्छा जाय पड़ी बाहन अभावे ईश्वर हेले अत्यंत क्रोध भर विष्णु आयुधे सुदर्शन करे धरिले त्रिलोचन विश्वमूरति जे प्रकाशी काल पुरुष प्राय दिशी स्वभावे अनंत पुरुष अस्त्र संहारी विश्ववास तार श्री करे विष्णु बाण विशेष देवंक किरण से चक्र चंड करे कोटि तेजे ब्रह्मांड खंड घोटि दैत्य नाशने देव काशी चक्र कुपे सिले आकर्षी शबद कला दश दिशे
कंपिला धरणी आकाशे प्रखर ज्योति तार देखी दैत्य बुझिले बेनी आखी चक्र पड़िला बक्षस्थले जेने चड़क गिरिमाले तेने शबद परचंड छिड़िला जलंधर मुंड सिरे शरीर एका बेले टली पड़िला रथ तले ध्वनि शुभिला तीनि पूरे चक्र मिलिला हर करे असुर मुंड तले पड़ी ओष्ठे अल्प दंत भिड़ी नयन चाहिला तराटी देखिला शिव रूप गोटी तार शरीर ज्योति लिंगे पशिला जाई रुद्र अंगे जे तार नारी वृंदावती अग्नि रे झासी थिला सती ता आत्मा अंतरिक्षे थिला गौरी अंगे संभाईला देखंती सर्व देवताए सुने शुभिला जय जय ब्रह्मा सहित सुर मुनि विशेष पूजा विधि घेनी आसी मिलिले शिव पासे जय मंगल नाद घोषे विविध उपहार द्रव्य शिवंकु समर्पिले सर्व स्नान कराई गंगा नीरे अंग मंडिले अलंकारे पुष्प चंदन गंध धूप पंच आलती होम दीप कपिला सिरे अर्घ्य देई शिवंकु संतोष कराई स्तुति करंती देवलोक बोलंती नमो त्रियंबक नमो ईश्वर नमो शिव तू देव देव महादेव सर्वदेवंक शिरोमणि नमो शंकर शूल पाणी तू देव आदि महेश्वर वृषभ ध्वजे विश्वेश्वर अखिल ब्रह्मांडर मती तोते चिंतन्ति सिद्ध ज्योति नमस्ते देव पशुपति तू देव एका विश्वमूर्ति तोर चरणे जोगी जने शंका उपेक्षी घोर बने आनंदे काल काम नासी जन्म मरण दुख ध्वंसी से भस्म रेणु अंगे माखि आत्मा को करू थांति सुखी एणे तो विभूति संपद ज्ञानी ही ज्ञानर प्रमोद अज्ञानी जनंकु तो भाव केबे नुह सुलभ पासंडे तोर मार्ग भूली संसारे मोरु थांति झुरी तार विभूति घेनी भ्रांति सिंधुज प्राय नाश जानति ए दैत्य सागर तनय आम्भंकु काल दंड प्राय देवंकु देला जेते दुख तोते न चिह्नि महामूर्ख तोर श्री करे प्राण देला तेणु जगत दुख गला तू देव देव दुर्गापति खंडिलु देवंक विपत्ति एणु होइलु आम्भे सुखी के पारे तो महिमा लेखि केवल शिव नाम तोर चिंतिले दुख जीव दूर जे जन सुमरिब नित्ये से शिव लोक जीव अन्ते ए कथा अटई प्रमाण एबे दुर्लभ कथा शुण विष्णु जे तव प्रिया छले असुर पुरे माया बळे हरिले जलंधर नारी कपटे दैत्य रूप धरी ता सती व्रत करी नाश पुणी धरिले निज बेश से रूप देखी वृंदावती विष्णुंकु साप देई सती आपे अनले देला झास ता देखी अनादि पुरुष
विषादे स्तंभीभूत हो बदरी स्थान छंति रही ए बड़ दुस्सह प्रमाद केमंते खंडी विषाद आम्भे न जाणु सुर मुनि तुम्भे जे एक आत्मा घेनी कह एथकु उपदेश विष्णु केमंते हेबे तोष मनु संताप उपेक्षिब संतोषे निज पुरे जीव एथकु कहिबा उपाये एमंत बोली देवताए नमिले ईश्वर चरणे अशेष ब्रह्मांड कारणे एमंते देवीक वचने श्री महादेव सुप्रसन्ने बोलती शुण सर्वदेवे विष्णु विस्मय मना जेबे के तांकू पारिब प्रबोधि मते तो नदी सई बुद्धि जोग माया दी महामाये से अबा जानिबे उपाये ताहांकु कर स्तुति खंडिबे से तुम्भ दुर्गति एमंत कही उपदेश हर मिलिले कपिलास सकल शिव गण तुले निज भुवने विजे कले गौरी ईश्वर अग्रते दर्शने सुखी अबाकेते जानती अबा बेनी जने के ताहा बर्णी बचने केथु अंतरे सुन राये शिव आज्ञारे देवताए जाह्नवी जले स्नान करी जोग मायांकु स्तुति करी महाशून्य कु चाही स्थिरे करनी बेसी बेनिशिरे सर्वबदने एक स्तुति बोलती नमो आदिशक्ति नमो त्रिपुरा महामाये त्रिगुण लक्षण उपाये मन मोहिनी महामाया विश्व संभवा विश्वकाया विश्व संसारे अधिकारी सर्वस्वरूपी सिद्धेश्वरी सर्वमंगला नाम बहु आश्रित जन दुख बहु आम्भे तो हर निज भृत्य प्रसन्न हुओ आदिमात हेमंत स्तुति देवे भणी से जोग माया जोगे जानी आकाशे होइले उदय जाजुल्य तेज ज्योतिर्मय जेसने निर्धुम अनल विराजे गगन मंडल देखती सर्वदेवगण आकाशे उछुले किरण जबी काशे दस दिशे रवि मंडले अग्नि किसे जे मंते विराजई प्रभा
ने असुर रत्न आभा से ही स्वरूपे महामाये बोलती सुण देवताए जानिली तुम्भ मन जेणे संतोष भगवान एक कथा कहिबा विचारी संसारे तीनि रूप धरी हेमंत कही महामाई अंते विद्युत प्राय जाई गगने होइले अदृश्य पुणी भूमिरे परवेश मिलिले तीनि रूप धरी नाम शारदा श्री हरि श्वेत कुसुम कृष्णकांत्री त्रिलोक मोहन त्रिमूर्ति देवंक आगे उभा होइ वृक्षर बीज तांकु देई तीन हेले तीन मुष्टि होइले हेणे विष्णु तुष्टि तांको सन्निधे नहीं पुण संतोष हेबे नारायण ए बीज हेब जो वृक्ष तेणु संसारे जने मोक्ष देवंक मंगल निमन्ते ए वनस्पति त्रिजगते होइब सर्वकाम सिद्धि एबे विष्णुंकु एणे बोधि हेमंत कही शुभ्र केशी गले जे अंतरिक्षे मिशि तहु सकल सुरमुनि त्रिवनस्पति बीज घेनी चलिले नारायण पासे से संगे महादेव दासे सर्वदेवंक संगे थिले विष्णु दर्शने निस्तरिले इति श्रीपद्मपुराणे उत्तरखंडे कार्तिक महात्म्ये जलंधरवध नाम चतुर्दशोऽध्यायः।